बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कमर टीवी ट्रक टेम्पर में खुशामदीद। और दोस्तों आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं जी, टायर रिपेयरिंग के हवाले से। और ये हमारे खान भाई जो आप देख रहे हैं, ये कारीगर हैं, टायर रिपेयर करते हैं। जो टायर फट जाते हैं, टायर ख़राब हो जाते हैं, तो इस शॉप में टायर मुरम्मत किए जाते हैं, उन्हें रिपेयर किया जाता है। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ भाई, क्या नाम है आपका? मोहम्मद इलियास खान। मोहम्मद इलियास खान, ठीक है। तो कितनी देर में एक टायर रिपेयर हो जाता है? ये किस्म के दो किस्म के हैं। एक है जो वैरायटी है, ये तकरीबन 3 घंटे में तैयार हो जाता है। जो देसी है वो 5-6 घंटे में तैयार होता है। दोस्तों देसी मशीन जो है वो 5-6 घंटे में एक टायर तैयार करती है, और जो वलैती मशीन है वो टिप टॉप की मशीन है, वो तकरीबन 2 से 3 घंटों में एक टायर को रिपेयर करके कंप्लीट करके तैयार कर देती है। तो ये है जी सामने सिलेंडर आप देख रहे हैं, और साथ में ये टायर को उन्होंने पंच लगा के टिप टॉप मशीन पे चढ़ा दिया है। न्यू टायर कंपनी का टायर है जी ये। ये है जी सादा मशीन, देसी मशीन है ये।